जब भी आप चीखते हो, कभी नोटिस किया है आंखें खुद ब खुद बंद हो जाती है। ये कोई कोइंसिडेंस नहीं है, ये है आपकी बॉडी का ऑटोमेटिक सेफ्टी मोड। चीख के टाइम इतना प्रेशर बनता है कि सुना है कि अगर आंखें खुली रहे तो आंखें बाहर तक आ सकती है। इसलिए ब्रेन कहता है बॉस आंखें बंद करो वरना सीन बन जाएगा। अरे भाई चाहो भी तो आंखें खोल के आप चीख नहीं सकते। ट्राई कर लो भाई, बॉडी का असली जेट प्लस सिक्योरिटी सिस्टम है ये।